हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन है और सैमसंग के फ़ोन में आप लोगों को यहाँ पे अपने फ़ोन से जब आप लोग ब्लूटूथ से कोई भी ईयरबड वगैरह कनेक्ट कर रहे हैं, तो कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ईयरबड में आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आप लोगों को अपने फ़ोन में यहाँ पर जो भी ब्लूटूथ डिवाइस आप कनेक्ट किए हैं, उसको डिस्कनेक्ट करें और दोबारा से कनेक्ट करके देखें, तो कनेक्ट हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा है, तो आप लोग अपने फ़ोन में उस डिवाइस को अनपेयर कर लें और दोबारा से उसको पेयर करें। तो फिर ऐसा करने से भी प्रॉब्लम ठीक हो जाता है, तो एक बार देख लीजिएगा। अगर नहीं हो रहा है, तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपका ईयरबड है, उसमें अगर आपको जो उसके चार्जिंग बॉक्स है, उसमें अगर आपको रीसेट का बटन दिया हुआ है, तो आप लोग रीसेट कर सकते हैं अपने ईयरबड को, ठीक है? और उसके बाद आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। तो अब यहाँ पर आप लोग सेटिंग्स में जाएँ और उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे जाना है और इस सिस्टम का ऑप्शन आएगा। तो ये जो सिस्टम वाले ऑप्शन है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद फिर से आपको नीचे जाना है और अब यहाँ पर आप लोगों को रीसेट ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर क्लिक करें और फिर यहाँ से आपको रीसेट ब्लूटूथ एंड वाईफ़ाई का ऑप्शन आएगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों इस पे क्लिक कर लें, यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद रीसेट का ऑप्शन आ जाएगा। तो रीसेट पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जो ब्लूटूथ है, वो यहाँ पर पूरा रीसेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जब भी आप अपने फ़ोन से ब्लूटूथ से कोई भी ईयरबड कनेक्ट करेंगे तो कनेक्ट हो जाएगा और आपको आवाज़ भी सुनाई देगा। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।